S1 साउंड कहाँ सुनेंगे हम? सेकेंड इंटरकॉस्टल कार्टिलेज, राइट साइड ऑर्टिक वॉल में, ठीक है। ये हो गया हमारा S1 साउंड। कुछ आ रहा है इसमें? So that is a S1 साउंड। कहाँ पे है आपका? राइट सेकेंड इंटरकॉस्टल स्पेस, कौन सा एरिया? ऑर्टिक एरिया। फिर नेक्स्ट इन फ्रंट ऑफ ऑर्टिक एरिया पल्मोनरी एरिया, लेफ्ट सेकेंड इंटरकॉस्टल। यहाँ पे कौन सा साउंड सुनाई देगा? S2 साउंड, ठीक है। कौन सा? S2 कहाँ पे? पल्मोनरी एरिया। नहीं बेटा, बहुत हल्का सुनाई दे रहा है। मरमर सुनाई देगी, ठीक से वो सुनो। मरमर सुन रही है मैम, हमें सुनाई नहीं दे रही। आर्क्स पॉइंट होता है आपका थर्ड इंटरकॉस्टल स्पेस, ठीक है। मरमर यहाँ पे कोई साउंड नहीं आ रहा है, इट मींस आवाज नहीं। फिर है आपका फोर्थ एरिया, कौन सा है? ट्राई